Hello students, I hope you all are fine. I am Priyanka, welcome back to my channel. So today in this video we are going to start next chapter of corporate governance, that is corporate social responsibility in corporate governance. So let us begin with the topic. This video covers the topics meaning, definition of corporate social responsibility, arguments in favor of corporate social responsibility, arguments against corporate social responsibility, and corporate social responsibility towards different groups. So let us begin with the meaning of social responsibility. Business is a part of society, and business depends on society for its inputs like man, money and skills. As we know, business is a part of society. जो एक business है वो society का एक part है, and जो business है वो society पे depend है for its inputs like man, money and skills. So business has certain responsibility towards society. So business की कुछ responsibilities होंगी towards society. Business comes in contact with the various groups of society such as owners, customers, workers, government, suppliers, etc. As we know, in society there are various groups जिनके साथ business contact में आएगा, like customers, owners, workers, government and suppliers. So social responsibility of business means the responsibility of the business towards customers, workers, shareholders and the community. So social responsibility of business means जो एक business की responsibility होगी towards the various groups of the society like customers, workers, government, suppliers, community, shareholders, etc. So social responsibility of business implies achieving business objectives in an environment of fairness, honesty towards our clients, employees, vendors and society at large. It means business ke objectives ko achieve karna with fairness, honesty towards the different groups of society. Next comes definition of social responsibility. So as per declaration in international seminar on social responsibility, social responsibility of business means responsibility of the business towards customers, workers, shareholders and the community. So social responsibility of business means business ke responsibilities towards different parties of the society like towards customers, towards workers, towards shareholders and towards the community. As we know, business is a part of society, तो businessman को अपने long term existence के लिए अपनी social responsibilities को timely fulfill करना होगा. So social responsibility of business means responsibility of business towards customers, workers, shareholders and the community. Next comes the meaning of corporate social responsibility. Corporate social responsibility refers to the strategies that companies put into action as a part of corporate governance that are designed to ensure companies operations are ethical and beneficial for society. Corporate social responsibility usually describes a company's commitments to carry out their business in an ethical way. So corporate social responsibility means जो एक businessman होगा वो कुछ strategies adopt करेगा so that कि ये check out कर पाएँ कि क्या company एक ethical manner में डीलिंग कर रही है सोसाइटी के साथ या नहीं. सो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मीन्स कंपनी की, ऑर्गेनाइजेशन की कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है टुवर्ड्स सोसाइटी. सो CSR यूजुअली डिस्क्राइब्स द कंपनीज कमिटमेंट्स
टू कैरी आउट देयर बिजनेस इन एन एथिकल वे. सो एक जो बिजनेस है उसने फेयर मैनर में डीलिंग करनी है, एथिकल मैनर में डीलिंग करनी है सोसाइटी के साथ, बिकॉज एज वी नो बिजनेस इज़ अ पार्ट ऑफ सोसाइटी. तो एक जो बिजनेसमैन होगा उसे सोसाइटी को हार्म नहीं करना एंड अपनी कमिटमेंट्स को टाइमली फुलफिल करना है इन एन एथिकल मैनर. Next comes the arguments in favor of social responsibility or need of social responsibility. So, in this topic we will discuss the need or importance of social responsibility. कि corporate social responsibility की importance क्या है, need क्यों arise हुई corporate social responsibility की. First comes good public image. All businessmen must enhance their public image to secure more customers. To establish good public image, the business will have to fulfill the social responsibilities. Hence, better public image will attract customers. This will result in the increased profits. As we know कि अगर public image अच्छी होगी एक organization की तो it means customers ज़्यादा attract होंगे उस organization के towards. So अपनी public image को अच्छा बनाने के लिए जो एक corporation है उसे क्या fulfill करनी होगी, अपनी social responsibilities को timely fulfill करना होगा. अगर बेटर पब्लिक इमेज होगी तो इट मींस कस्टमर्स ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे उस ऑर्गेनाइजेशन के टुवर्ड्स एंड दिस विल अल्टीमेटली रिजल्ट्स इन इंक्रीज्ड प्रॉफिट्स. सो फर्स्ट मेन इम्पॉर्टेंस ऑफ कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ गुड पब्लिक इमेज. अगर एक ऑर्गेनाइजेशन टाइमली अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल करेगा तो इट मीन्स उसकी जो पब्लिक इमेज होगी, उसकी जो गुडविल होगी, रेप्यूटेशन होगी, वो क्या होगी, अच्छी होगी. नेक्स्ट, अवॉइडेंस ऑफ गवर्नमेंट इंटरफेरेंस. व्हेन बिजनेसमैन विलिंगली डिस्चार्ज द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, द गवर्नमेंट इंटरफेरेंस इज अवॉइडेड. अगर बिजनेसमैन विलिंगली अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को टाइमली फुलफिल करेगा तो इट मीन्स वहाँ पर गवर्नमेंट इंटरफेरेंस नहीं होगी. फॉर एग्ज़ाम्पल, इफ़ बिजनेस टेक्स केयर एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन विलिंगली, देन गवर्नमेंट विल नॉट इंटरफेयर इन द एक्टिविटीज़ ऑफ सच बिजनेस ऑन ग्राउंड ऑफ इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर एक बिजनेस मैन एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन की टेक केयर करेगा एंड तो जो गवर्नमेंट होगी वो उसकी एक्टिविटीज़ में इंटरफेरेंस नहीं करेगी, बिकॉज इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के ऊपर काम कौन कर रहा है, बिजनेसमैन कर रहा है अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल करके. बट ऑन दी अदर हैंड, इफ़ द बिजनेस इज़ स्प्रेडिंग एयर एंड वाटर पॉल्यूशन, देन द गवर्नमेंट विल टेक एन एक्शन टू क्लोज द बिजनेस और चेंज इट्स लोकेशन. बट ऑन दी अदर हैंड, अगर एक बिजनेसमैन की वजह से एयर पॉल्यूशन या वाटर पॉल्यूशन स्प्रेड हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है, तो जो गवर्नमेंट है वो इंटरफेयर करेगी एंड गवर्नमेंट एक स्ट्रिक्ट एक्शन भी लेगी उस बिजनेसमैन के अगेंस्ट, या तो उसके बिजनेस को क्लोज कर देगी या फिर उसकी लोकेशन को चेंज करेगी. सो सच इंटरफेरेंस विल डैमेज द इमेज ऑफ सच बिजनेस इन अ सोसाइटी. अगर एक बिजनेसमैन अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को टाइमली फुलफिल नहीं करेगा तो उसकी इमेज पर बैड इम्पैक्ट पड़ेगा उसका. सो गवर्नमेंट इंटरफेरेंस को अवॉइड करने के लिए उसे क्या करना होगा, अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को टाइमली फुलफिल करना होगा. नेक्स्ट, मॉरल जस्टिफिकेशन. एवरी बिजनेस यूजेस कैपिटल, फिजिकल एंड ह्यूमन रिसोर्सेज ऑफ सोसाइटी. इट ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन सोसाइटी फॉर द सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. So it is the moral responsibility of the business to contribute to the well-being of the society. As we know, business is a part of society. तो business को कुछ inputs use करने हैं society के, like physical resources, capital and human resources. And जो एक business होगा वो किस पे depend होगा, society पे depend होगा for the sale of goods and services. तो एक जो बिजनेसमैन है उसकी ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सोसाइटी
की वेलबींग के लिए कॉन्ट्रीब्यूट करे. सो इट इज़ द मॉरल ड्यूटी ऑफ द बिजनेस मैन टू फुलफिल इट्स कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन टाइम. नेक्स्ट, टू अवॉइड क्लास कन्फ्लिक्ट्स. If business fulfill its responsibilities towards its employees, like providing them good working conditions, medical facilities, leave and retirement benefits, etc., then it will improve the morale of the employees and they will not go for strikes. It will improve the productivity of the employees, which in turn will benefit the organization in terms of increased production and increased profits. अगर एक business अपनी social responsibilities को timely fulfill करेगा towards its employees, like उन्हें good working conditions provide करेगा, medical facilities provide करेगा and leave and retirement benefits provide करेगा, तो इससे क्या होगा, employees का morale improve होगा and वो strikes पे नहीं जाएंगे. इसकी हेल्प से जो प्रोडक्टिविटी है एम्प्लॉयज़ की वो भी इम्प्रूव होगी एंड विच इन टर्न विल बेनिफिट द ऑर्गेनाइजेशन इन टर्म्स ऑफ इंक्रीज्ड प्रोडक्शन एंड इंक्रीज्ड प्रॉफिट्स. नेक्स्ट, कस्टमर कॉन्शियसनेस. नाउअडेज कस्टमर्स हैव बिकम मोर अवेयर ऑफ देयर राइट्स. दे आर अवेयर ऑफ देयर लीगल राइट्स. If any manufacturer cheats customers, then customer association takes action against such business unit. So to avoid conflicts with the customers, business units should assume social responsibility and produce the good quality products. As we know nowadays, जो customers हैं वो ज़्यादा aware हैं towards their rights, उन्हें अपने legal rights के बारे में awareness है. अगर कोई भी manufacturer या businessman ऐसा है जो customer को cheat करेगा, तो जो customer association होगी, जो consumer association होगी, वो उस business unit के against action लेगी. So in order to avoid conflicts with the customers, एक जो businessman है उसकी ये responsibility बनती है कि वो अपनी timely corporate social responsibilities को fulfill करे and customers को good quality products ही sell out करे. Next is, business is a part of society. Business organizations are a part of society, so they must have a positive attitude towards the needs of the society. Business is only a subsystem of society and this subsystem must contribute to the welfare of the main system. As we know, business is a part of society, so जो business है उसका positive attitude होना चाहिए towards the needs of the society, because जो एक business है वो एक सब सिस्टम है सोसाइटी का एंड सोसाइटी क्या है, मेन सिस्टम है. इसलिए जो एक बिजनेस है, जो एक सब सिस्टम है, उसे कंट्रीब्यूट करना है टू द वेलफेयर ऑफ द मेन सिस्टम. मेन सिस्टम मीन सोसाइटी. सो व्हाइल टेकिंग द डिसीजंस, बिजनेस मैनेजर शुड टेक इनटू कंसीडरेशन द वेलफेयर ऑफ नॉट ओनली हिज ऑर्गेनाइजेशन बट ऑल्सो द वेलफेयर ऑफ अदर सब सिस्टम्स, दैट इज customers, shareholders, employees, etc., so that the entire society or the complete system is benefited. So while taking the decisions, जो एक business manager है उसे consider करना है ना ही सिर्फ organization के welfare को but also the welfare of the other subsystems. And subsystems means कौन कौन सी other parties होंगी सोसाइटी की, इसमें कस्टमर्स, शेयर होल्डर्स, एम्प्लॉयज़ एट्सेट्रा, सो दैट कि इंटायर सोसाइटी को बेनिफिट हो, कंप्लीट सिस्टम को बेनिफिट हो. सो बिजनेस इज़ अ पार्ट ऑफ सोसाइटी. सो एक जो कॉरपोरेशन है, जो एक बिजनेस है, उसे अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल करना होगा टूवर्ड्स सोसाइटी. नेक्स्ट, लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट ऑफ बिजनेस. बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस शुड फुलफिल देयर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ सोसाइटी इन ऑर्डर टू इंश्योर सक्सेस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इन फ्यूचर फॉर द लॉन्ग रन. लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट के लिए, लॉन्ग रन एग्जिस्टेंस के लिए, फ्यूचर में जो एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस होंगी उन्हें अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल करना है
towards the different groups of society like customers, owners, shareholders, government, suppliers, community, etc. to ensure the success of the organization in future for the long run. So these all are the arguments in favor of social responsibility or importance or need of social responsibility. Next comes arguments against social responsibility or limitations, or we can say barriers of social responsibilities. अब limitations क्या होंगी social responsibility की, या कुछ barriers क्या होंगे social responsibility के. First comes increase in prices. Meeting social responsibilities involves high cost. For example, providing donations to educational institutions, donations to charitable institutions, etc. This increased cost is passes on to the society in the form of increased prices. So it is the society that ultimately bears the cost of meeting the social responsibility. एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को टाइमली फुलफिल करना है, बट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को मीट करना, फुलफिल करना, इट इन्वॉल्व्स हाई कॉस्ट. फॉर एग्जांपल, एक जो बिजनेसमैन होगा वो अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को अगर फुलफिल करेगा तो उसकी वजह से जो कॉस्ट है वो ज़्यादा होगी, बिकॉज जो ये इंक्रीज्ड कॉस्ट होगी ये सोसाइटी को ही पास होगी इन द फॉर्म ऑफ इंक्रीज्ड प्राइजेस. लाइक अगर एक बिजनेसमैन ने डोनेशंस दिए होंगे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस को डोनेशन पे किया होगा, तो ये जो हाई कॉस्ट होगी ये अल्टीमेटली प्राइजेस को इंक्रीज करेगी गुड्स एंड सर्विसेज के. सो इट इज़ द सोसाइटी जो अल्टीमेटली बियर करेगी इस इंक्रीज्ड कॉस्ट को. और ये इंक्रीज्ड कॉस्ट किसकी वजह से है, बिजनेसमैन की वजह से है इन मीटिंग द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. नेक्स्ट इज लैक ऑफ स्किल्स टू सॉल्व सोशल प्रॉब्लम्स. Social problems are of very complex nature. Solving social problems requires specialized knowledge. एक businessman के पास specialized knowledge होनी चाहिए in order to solve the social problems, because जो social problems होंगी, जो society की problems होंगी, they are very complex in nature. So a person may be good in solving the business problems, but he may not be good at solving the social problems. एक जो business manager होगा वो हो सकता है कि उसके पास इतनी skills हों कि वो business problems को तो अच्छे से solve कर पाए, लेकिन हो सकता है कि उसके पास अच्छी skills ना हों to solve the social problems. So due to lack of skills in the business managers to solve the social problem is the another limitation of corporate social responsibility. Next, meeting social responsibility deviates from the main objective. The main objective of any business unit is to earn profits. The money spent on meeting the social responsibility can be invested in business to earn profits. So moreover, business is an economic institution, not a social welfare organization. अब business का main objective क्या होगा? Profits को earn करना, profit maximization करना. Profit maximization primary aim होगा, main aim होगा एक business organization का, but society की welfare करना ये second aim होगा एक business organization का. It means बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होगा? प्रॉफिट्स को अर्न करना, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना. एंड जो कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव होगा सोसाइटी का वेलफेयर करना, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी करना फुलफिल, तो ये क्या होगा? सेकेंडरी एम होगा ऑर्गेनाइजेशन का. तो जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो तो ऑर्गेनाइजेशन का प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ही रहेगा, बिकॉज एक जो बिजनेस है वो क्या है? इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन है, जिसका मेन मोटिव हमेशा क्या रहेगा? प्रॉफिट्स अर्न करना, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना, बिकॉज एक जो बिजनेस है वो सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन नहीं है.
तो एक बिजनेसमैन का मेन मोटिव क्या होगा बिजनेस करने का? टू अर्न प्रॉफिट और टू मैक्सिमाइज द प्रॉफिट्स. तो जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी बिजनेस की टुवर्ड्स सोसाइटी, जो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने का मेन ऑब्जेक्टिव होगा ऑर्गेनाइजेशन का, उसे हमेशा एक बिजनेसमैन कम इम्पॉर्टेंस देगा इन कंपैरिजन टू द मेन ऑब्जेक्टिव. नेक्स्ट, शॉर्टेज ऑफ टाइम. नाउअडेज बिजनेस हैज़ वेरी कॉम्प्लेक्स. It has to face various problems. It requires a lot of time and efforts to solve the business problems. As we know, nowadays business has become more complex. Business ko kuch problems face karni hongi due to the changed scenario. So it requires a lot of time and efforts to solve the business problems. So nowadays business doesn't merely means buying and selling of goods and services. It involves many other activities like advertising, launching promotion schemes, conducting marketing research, etc. As we know, aajkal ke time mein business ka meaning kya hai? Na hi buy or sell karna goods or services ko, but it also involves many other activities like advertising karna, promotional schemes ko launch karna, market की रिसर्च कंडक्ट करना. सो इस सिचुएशन में बिजनेस मैनेजर्स के पास सफिशिएंट टाइम नहीं होगा टू सॉल्व द सोशल प्रॉब्लम्स. सो इन सच अ सिचुएशन बिजनेस मैनेजर्स हैव नो टाइम टू सॉल्व द सोशल प्रॉब्लम्स. सो शॉर्टेज ऑफ टाइम इज अनदर बिगेस्ट लिमिटेशन ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज जो बिजनेस मैन है वो बिजनेस प्रॉब्लम्स को फेस करेगा. And it requires a lot of time and efforts to solve these business problems. So इसलिए ऐसी situation में जो business managers हैं उनके पास time नहीं है to solve the social problems on time. Next, regular burden. Once a business unit starts meeting the social responsibility, it requires a regular burden on the business unit. अगर एक बार बिजनेस यूनिट ने स्टार्ट कर दी अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफ़िल करना, तो उस ऑर्गेनाइजेशन पे कॉन्टीन्यूटी में बर्डन आ जाएगा, रेगुलर बर्डन आ जाएगा उस बिजनेस यूनिट पे कि वो हर बार अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफ़िल करे टाइम पे. So business unit faces financial difficulties if the business unit ignores its social responsibility, then it will have negative impact on its image. हो सकता है business को अपनी corporate social responsibility fulfill करने के time पे कुछ financial difficulties भी face करनी पड़े. And अगर एक business unit ने ignore की अपनी social responsibilities, तो उसकी image पे negative impact पड़ेगा इस चीज़ का. Next comes opposition by other firms in the same industry. If any business unit spends some money on meeting the social responsibility, then it receives resistance from other business units in the same industry. Agar ek business unit money spend karta hai on meeting the social responsibility, to jo different firms hongi usi same industry ki, wo resist karengi, oppose karengi, because the other business units think that they have to spend money on meeting the social responsibility in line with this business unit. Because unki thinking kya hogi ki agar is same industry mein agar ek business unit kuch amount spend kar raha hai apni social responsibility ko fulfill kar raha hai time pe, to hame bhi unke saath saath apni social responsibilities ko fulfill karna hoga. तो इसलिए दूसरी बिजनेस यूनिट्स को वो अपोज़ करेंगे, उनको अपोज़ करेंगे कि वो मनी स्पेंड ना करें ऑन द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज अगर उस बिजनेस यूनिट ने स्पेंड की मनी ऑन फुलफिलिंग इट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो उसी सेम इंडस्ट्री में दूसरी फर्म्स को भी मनी स्पेंड करना होगा on meeting the social responsibility. So other firms in the same industry oppose the social responsibility measures taken by any business unit. So it is another biggest limitation that
कि जो डिफरेंट अदर फर्म्स होंगी वो अपोज करेंगी इन द सेम इंडस्ट्री कि कोई भी बिजनेस यूनिट अमाउंट ना स्पेंड करें इन मीटिंग द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो दीज ऑल आर द आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी और वी कैन से लिमिटेशंस और बैरियर्स ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. नेक्स्ट कम्स सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस टूवर्ड्स द डिफरेंट ग्रुप्स. डिफरेंट ग्रुप्स इंक्लूड्स ऑनर्स, एम्प्लॉइज, कंज्यूमर्स, गवर्नमेंट, सप्लायर्स एंड कम्युनिटी. एज वी नो बिजनेस इज अ पार्ट ऑफ सोसाइटी, सो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल करना होगा टूवर्ड्स द वेरियस पार्टीज ऑफ द सोसाइटी विच इंक्लूड्स ऑनर्स, एम्प्लॉइज, कस्टमर्स, गवर्नमेंट, सप्लायर्स एंड कम्युनिटी. सो वन बाय वन हम स्टडी करेंगे कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस क्या है टूवर्ड्स द डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ सोसाइटी. फर्स्ट कम्स ऑनर्स. ऑनर्स मीन्स शेयर होल्डर्स ऑफ द कंपनी, जिन्होंने अपनी कैपिटल को इन्वेस्ट किया है इन द ऑर्गेनाइजेशन. एंड ऑनर्स के टूवर्ड्स कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी. फर्स्ट, टू इंश्योर सेफ्टी ऑफ कैपिटल. इट मीन्स जो ऑनर्स ने कैपिटल इन्वेस्ट की है इन द ऑर्गेनाइजेशन, उसे सेफ रखना, उसे सिक्योर रखना. नेक्स्ट, टू इंश्योर फेयर एंड रीजनेबल रिटर्न ऑन देयर कैपिटल. उनकी कैपिटल पे उनको एक फेयर एंड रीजनेबल रिटर्न पे आउट करना. नेक्स्ट, रेगुलर एंड एक्यूरेट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग वर्किंग ऑफ द कंपनी. ऑनर्स को रेगुलर वे में एंड एक्यूरेट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना रिगार्डिंग द वर्किंग ऑफ द कंपनी. नेक्स्ट, टू ट्रीट शेयर होल्डर्स ऑफ द सेम क्लास इक्वली. शेयर होल्डर्स को इक्वल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना, इक्विटी शेयर्स को, सभी इक्विटी शेयर्स को इक्वल ट्रीट करना एंड सभी प्रेफरेंस शेयर्स को इक्वल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना. इट मीन्स इक्विटी, सभी इक्विटी शेयर होल्डर्स को इक्वल ट्रीटमेंट देना एंड सभी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को इक्वल ट्रीटमेंट देना, फेयरनेस के साथ डीलिंग करना सभी शेयर होल्डर्स के साथ. नेक्स्ट, टू इंश्योर प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ इन्वेस्टेड कैपिटल. जो ऑनर्स ने कैपिटल इन्वेस्ट की है इन द ऑर्गेनाइजेशन, उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन करना. सो दीज ऑल आर दी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कॉरपोरेशन टूवर्ड्स द ऑनर्स. नेक्स्ट, एम्प्लॉइज. एम्प्लॉइज मीन्स द वर्कर्स हु आर वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन. एन ऑर्गेनाइजेशन कैन नॉट एग्जिस्ट विदाउट एम्प्लॉइज. एम्प्लॉइज़ के बिना एक ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी, बिकॉज अगर वर्कर्स ही नहीं होंगे ऑर्गेनाइजेशन में तो जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स हैं उन्हें अचीव कौन करेगा. सो एक ऑर्गेनाइजेशन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी टूवर्ड्स एम्प्लॉइज़. फर्स्ट, गिविंग देम अप्रोप्रिएट रेम्यूनरेशन. इट मीन्स उन्हें एक फेयर रेम्यूनरेशन प्रोवाइड करना, फेयर सैलरी प्रोवाइड करना. नेक्स्ट, प्रोवाइडिंग क्लीन वर्क एटमॉस्फेयर एंड गुड वर्किंग कंडीशंस. उन्हें क्लीन वर्क एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करना, गुड वर्किंग कंडीशंस प्रोवाइड करना. नेक्स्ट, प्रोवाइडिंग मेडिकल फैसिलिटीज, कैंटीन, लीव एंड रिटायरमेंट बेनिफिट्स. उन्हें टाइम टू टाइम मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, कैंटीन फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, लीव एंड रिटायरमेंट बेनिफिट्स प्रोवाइड करना. नेक्स्ट, अडॉप्टिंग इंसेंटिव सिस्टम ऑफ वेज पेमेंट. इट मीन्स इंसेंटिव सिस्टम को अडॉप्ट करना उनकी वेज पेमेंट के लिए. इट मीन्स उन्हें टाइम टू टाइम मॉनेटरी एज वेल एज नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव्स पे आउट करना. मॉनेटरी इंसेंटिव्स मीन्स इन टर्म्स ऑफ मनी एंड नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव्स मीन्स विच आर नॉट इन द टर्म्स ऑफ मनी, लाइक जॉब सिक्योरिटी, जॉब सेटिस्फेक्शन, जॉब टूर्स. नेक्स्ट, गिविंग देम अ शेयर ऑफ प्रॉफिट एज बोनस. उन्हें बोनस प्रोवाइड करना, प्रॉफिट्स में से कुछ परसेंटेज देना. नेक्स्ट, प्रमोटिंग वर्कर्स पार्टिसिपेशन इन मैनेजमेंट. उनकी पार्टिसिपेशन को एनहांस करना. इट मीन्स उन्हें मोटिवेट करना कि वो मैनेजमेंट के डिसीजंस में पार्टिसिपेट करें. नेक्स्ट, सॉल्विंग द लेबर प्रॉब्लम्स इन टाइम. टाइम पे उनके ग्रीवियंसेस को सॉल्व करना.
नेक्स्ट प्रोवाइडिंग ट्रेनिंग टू दी एम्प्लॉयज़, उन्हें टाइम टू टाइम ट्रेनिंग प्रोवाइड करना सो दैट कि उनकी फर्दर प्रमोशन एंड डेवलपमेंट हो पाए. नेक्स्ट कस्टमर्स, एज वी नो कस्टमर और कंज्यूमर इज़ अ किंग ऑफ मार्केट, तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की एग्जिस्टेंस पॉसिबल नहीं है विदाउट कस्टमर्स. सो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होंगी एक कॉरपोरेशन की टूवर्ड्स कस्टमर्स? फर्स्ट, टू मेक अवेलेबल गुड क्वालिटी गुड्स एट चीप रेट्स, गुड क्वालिटी गुड्स को अवेलेबल करना कस्टमर्स को एट चीप रेट्स एट रीजनेबल प्राइजेस. नेक्स्ट, टू प्रोवाइड आफ्टर सेल सर्विसेज, आफ्टर सेल सर्विसेज प्रोवाइड करना कस्टमर्स को. नेक्स्ट, टू हैंडल कस्टमर्स कंप्लेंट्स क्विकली एंड केयरफुली, कस्टमर के ग्रीवियंसेस को, कस्टमर की कंप्लेंट्स को क्विकली एंड केयरफुली हैंडल करना. नेक्स्ट, टू मेक गुड्स अकॉर्डिंग टू द टेस्ट एंड लाइकिंग ऑफ कस्टमर्स, कस्टमर्स की लाइकिंग एंड टेस्ट के अकॉर्डिंगली ही गुड्स को प्रोड्यूस करना. टू मेक गुड्स अवेलेबल एट कस्टमर्स एट नियरेस्ट पॉइंट, नियरेस्ट प्लेस पे गुड्स को अवेलेबल कराना कस्टमर्स के लिए. नेक्स्ट, टू इंश्योर रेगुलर सप्लाई ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, इट मीन्स रेगुलर सप्लाई करना गुड्स एंड सर्विसेज की टू द कस्टमर्स सो दैट कि उनके नियर बाय प्लेस पे ही, नियरेस्ट पॉइंट पे ही गुड्स की अवेलेबिलिटी हो पाए. नेक्स्ट, गवर्नमेंट, अब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी एक ऑर्गेनाइजेशन की टूवर्ड्स द गवर्नमेंट? लाइक गवर्नमेंट एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए सर्टेन लॉज बनाएगी, रूल्स बनाएगी, रेगुलेशंस बनाएगी इन फेवर ऑफ बिजनेस. सो बिजनेसमैन की भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है टुवर्ड्स दी गवर्नमेंट. अब कौन कौन सी फील्ड में सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करना होगा टुवर्ड्स गवर्नमेंट एक ऑर्गेनाइजेशन को? फर्स्ट, टू पे टैक्सेस ऑनेस्टली, इट मीन्स ऑनेस्टली टैक्सेस को पे आउट करना है एक ऑर्गेनाइजेशन ने टू द गवर्नमेंट सो दैट की इकोनॉमी का वेलफेयर हो पाए. नेक्स्ट, नॉट टू इंडल्ज इन द टैक्स इवेजन, इट मीन्स ऐसी इलीगल प्रैक्टिसेस में अडॉप्ट नहीं करना, ऐसी इलीगल प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट नहीं करना, ना ही ऐसी इलीगल प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व होना है विच रिजल्ट्स इन द टैक्स इवेजन. टैक्स इवेजन मीन्स टैक्स को ना पे करना पड़े, टैक्स से बचने के लिए ऐसी कोई भी इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होना. ये भी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी बिजनेस की टुवर्ड्स गवर्नमेंट कि उसे टैक्सेस ऑनेस्टली पे करने हैं, कोई भी ऐसी इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होना विच रिजल्ट्स इन द टैक्स इवेजन. नेक्स्ट, टू परफॉर्म द बिजनेस इन लॉफुल मैनर, एक लीगल मैनर में, एक लॉफुल मैनर में उसे अपने बिजनेस को परफॉर्म करना है, कंडक्ट करना है. नेक्स्ट, टू ऑब्जर्व रूल्स एंड रेगुलेशंस लेड डाउन बाय द गवर्नमेंट, सभी रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करना है जो कि गवर्नमेंट ने बनाए हैं. नेक्स्ट, नॉट टू ब्राइब गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ब्राइब नहीं पे आउट करनी, अपना कोई भी काम करवाने के लिए उनको ब्राइब पे आउट नहीं करनी. नेक्स्ट, सप्लायर्स, अब सप्लायर्स कौन होंगे जो डिफरेंट इनपुट्स रॉ मटेरियल सप्लाई करेंगे टू द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, तो उनके लिए भी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है एक ऑर्गेनाइजेशन की? फर्स्ट, टू डेवलप एंड मेंटेन हेल्दी रिलेशंस विद द सप्लायर्स, सप्लायर्स के साथ पीसफुल हेल्दी रिलेशंस डेवलप करना, मेंटेन करना. नेक्स्ट, डीलिंग विद द सप्लायर्स शुड बी बेस्ड ऑन फेयर टर्म्स एंड कंडीशंस, इट मीन्स सप्लायर्स के साथ जितनी भी डीलिंग्स होंगी वो फेयर टर्म्स एंड कंडीशंस पे बेस्ड होंगी. नेक्स्ट, पेमेंट टू दी सप्लायर्स ऑन टाइम, उनको टाइमली पेमेंट करना, जो भी उन्होंने रॉ मटेरियल सप्लाई किया होगा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को उसके लिए. नेक्स्ट, इन्फॉर्मिंग द सप्लायर्स अबाउट फ्यूचर डेवलपमेंट प्लान्स, अगर एक बिजनेसमैन के कुछ फ्यूचर डेवलपमेंट प्लान्स होंगे तो उनके बारे में इन्फॉर्म करना टू दी सप्लायर्स. नेक्स्ट, कम्युनिटी, कम्युनिटी मीन्स सोसाइटी, एज वी नो बिजनेस इज़ अ पार्ट ऑफ सोसाइटी, तो एक बिजनेस मैन को अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करना होगा टुवर्ड्स द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ सोसाइटी, टुवर्ड्स द कम्युनिटी, टुवर्ड्स द पब्लिक.
First, to make available employment opportunities, it means maximum employment opportunities generate karna for the people who are living in the community. Next, to avoid polluting the environment, it means environment protection measures adopt karna, environment ko pollute na karna. Next, to contribute to the raising of standard of living. Standard of living enhance karna un persons ka who are living in the society or who are living in the community. Next, to provide high quality products to society. High quality products provide karna society ko. Next, to preserve and promote social and cultural values. Social and cultural values ko preserve karna and promote karna, ethical manner mein apne business ko conduct karna so that ki community ko, society ko koi bhi harm na ho, society ki respect karna, society ki cultural and social values ko respect karna. Next, to help in the development of economically backward regions by establishing more and more industries in the backward areas. इकोनॉमिकली बैकवर्ड रीजन्स की डेवलपमेंट करना मोर एंड मोर इंडस्ट्रीज़ को एस्टैब्लिश करके इन द बैकवर्ड एरियाज़. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द टॉपिक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस टुवर्ड्स द डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ सोसाइटी. सो दिस इज़ ऑल अबाउट आर टुडेज़ वीडियो. आज की वीडियो में हमने स्टडी किया मीनिंग definition of corporate social responsibility, arguments in favor of corporate social responsibility, arguments against corporate social responsibility, and corporate social responsibility towards the different groups of society. So thank you so much. If you like my video, then please comment on the comment box. And please subscribe my channel. Thank you so much for your attention and cooperation. Thank you.